दोस्तों मैं धीरे बोल रहा हूँ। धीरे इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप कुछ सुन सकें। आपको आवाज़ आ रही होगी, ध्यान से सुनिए। जंगल है, जंगल के भीतर मैं खड़ा हूँ, फॉरेस्ट एरिया के भीतर, और आपको दिखाई कुछ नहीं दे रहा है लेकिन सुनाई आ रही है एक आवाज़। सुनिए। मैं भी उस आवाज़ के नज़दीक नहीं जा पा रहा हूँ क्योंकि मुझे एहसास नहीं है कि आवाज़ कहाँ से आ रही है, लेकिन आवाज़ आ रही है। आम तौर पर इस आवाज़ को निकालने वाले कीड़े को झिंगूर कहा जाता है। झिंगूर, इसका साइंटिफिक नाम कुछ और हो सकता है, लेकिन बहुत ही कर्णप्रिय आवाज़ है जो नॉन स्टॉप सुनाई दे रही है। जी हाँ, यह आवाज़ आप सुन पा रहे हैं भोपाल के कटारा हिल्स क्षेत्र में स्थित इकोलॉजिकल पार्क में।